दीदी आपका शुभ नाम? शकुंतला सोनी। आपको क्या प्रॉब्लम हुआ था? हमारी सांस लेने में परेशानी थी। कितना साल से? 4-5 साल से। 4-5 साल से। हाँ। ये हार्ट पेशेंट सांस लेने में काफ़ी तकलीफ होता था, अभी आराम से एक्सरसाइज कर रहा है। दीदी आपका शुभ नाम? शकुंतला सोनी। आप कहाँ पे रहते हो? ग्वालियर ग्वालियर एमपी। एमपी। अच्छा, आपको क्या तकलीफ होता था आपको? सांस लेने में परेशानी थी। कितना साल से? 4-5 साल से। उसका दवाई वगैरह लेने से क्या फ़ायदा हुआ? दवाई लेने से दब जाती थी, फिर चलने लगती थी। अच्छा, तो अभी संजू जी ने ऑयल थेरेपी कितना दिन किया? 10 दिन। आपको अभी कैसा लग रहा है? आराम है। पहले से और अभी भी कितना फ़र्क है? 80%। 80% फ़र्क है। अभी आप कोई दवाई वगैरह आप ले रहे हो? नहीं। तो अभी आपको वाइफ को देख के अभी कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा अच्छा है। लग रहा है। तो आप संजय जी को क्या बोलना चाहते हो? थैंक यू। थैंक यू, धन्यवाद देता हूँ। तो ये वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर कमेंट करना। मेरे पास में कोई दवाई कोई मेडिसिन नहीं है, मैं आसाम गुवाहाटी में रहता हूँ, मुझे अच्छा लगता है